हाय गाइज़, वेलकम टू माय चैनल। सो गाइज़, आज का वीडियो जो है वो एक रिव्यू वीडियो है। तो रिसेंटली अभी मैं बस 10-15 मिनट पहले बाज़ार से आई हूँ और मैंने वहाँ बाज़ार में कुछ नया देखा तो आई पिक्ड अप। ये है पेपर बोट का गुआवा ड्रिंक एंड सेकंड वन इज़ आमरस। सो अभी मैं इसे ट्राई करूँगी आप लोगों के सामने एंड देखते हैं ये कैसा टेस्ट करता है। और तो चलिए पहले इसकी पैकेजिंग के बारे में कुछ बात करते हैं। ये 1 लीटर का पैकेज है और दिस इज़ अ टेट्रा पैक। पैकेजिंग वाइज ये काफ़ी अच्छा है। ये इसका जो कैप है ये भी काफ़ी स्टडी है। सो अब देखते हैं ये क्या क्लेम करता है। सो इट सेज नो एडेड प्रिजर्वेटिव, नो एडेड कलर. The taste of our drink may vary because the season, the fruit tree, even the dance of the bee is different each time. सो ये कुछ इस तरीके का दिखता है। इसकी कॉस्ट है 99 रुपीज़, बट अभी कुछ डिस्काउंट चल रहा था तो आई गॉट दिस इन 80 रुपीज़। सो चलिए इसे टेस्ट करते हैं और देखते हैं ये कैसा लगता है। ओके, सो हेयर इट इज़। ये काफ़ी थिक है गाइस, आप इसे देख सकते हैं। इसमें सो ये देखिए ये काफ़ी थिक है और इसमें कोई कलर, कोई मतलब कलरिंग नहीं दी गई है। सो आई विल ट्राई दिस एंड सी कि ये कैसा टेस्ट करता है। ये काफ़ी अच्छा टेस्ट करता है गाइस। जब मतलब मीठा भी है, टैंगी भी है, थोड़ा स्पाइसी आई थिंक सो। इसमें लाल मिर्च और आई कुड सी रेड कुछ है इसमें और पेपर वेपर दिया हुआ है। सो ये काफ़ी टैंगी और काफ़ी टेस्टी है। आई लव दिस। सो या दिस वन इज़ गुड। चलिए चलते हैं दूसरे। सो ये है आमरस। इट क्लेम इट कंटेन 45% मैंगो पल्प। ओके, सो या इसमें भी वही है, नो एडेड प्रिजर्वेटिव, नो एडेड कलर्स, जस्ट लाफ्टर एंड सनशाइन। एंड ये भी 1 लीटर का पैक है और ये भी 99 रुपीज़ का है। एक्सपायरी डेट एंड ऑल, मैन्युफैक्चर डेट, MRP, डेट ऑफ ब्रांच, सी द पैक ऑन द टॉप. Okay, so I couldn't see the expiry date, guys. Okay, it's written over here. Best before the 8th month from the manufacturer. So yeah, let's इसे भी try करते हैं ये कैसा है. I'll try this. I'll just need to open this. तो इसे खोलते हैं, ये खुल गया, ये कुछ और इसे पोर करते हैं. गाइस ये बहुत ज़्यादा थिक है. इफ़ यू कुड सी ये बहुत ज़्यादा थिक है. ये नॉर्मल ड्रिंक्स जो बाज़ार में मिलते हैं मैंगो के, ये बिल्कुल वैसा नहीं है. एंड लेट मी टेस्ट दिस. इट स्मेल ऑल्सो वेरी नाइस. बिल्कुल अल्फेंजो जो स्मेल करता है ना, बिल्कुल वैसा ही स्मेल कर रहा है. इट्स क्वाइट थिक. आप देख सकते हो ग्लास के चारों ओर ये लग चुका है. सो इट्स क्वाइट थिक. ये काफ़ी टेस्टी है. आई कैन स्टॉप ड्रिंकिंग. तो या गाइज ये मेरा रिव्यू था एंड ये बहुत अच्छा ड्रिंक है. अगर आपको ड्रिंक्स पीना पसंद है सो आई थिंक दीज ड्रिंक्स आर अमेजिंग एंड इट्स वर्थ एवरी पेनी यू स्पेंड. सो या ये था मेरा आज का वीडियो एंड ये थी मेरी रिव्यू. सो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ गिव अ थम्स अप. फॉर मोर सच वीडियो प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल. टिल देन लव यू ऑल. बाय बाय.